Hello, dear students. Our today's topic is the fun they had. It's lesson number 5 of our textbook, written by Isaac Asimov. Isaac Asimov was born in 1920 and died in 1992. Was an American writer and professor of biochemistry at Boston University. He was known for his works of science fiction and popular science. Asimov was a prolific writer who wrote or edited more than 500 books and an estimated 90,000 letters and postcards. Isaac Asimov was the grand master of science fiction writers of America, the founder of roboethics, and one of the world's most prolific authors of fiction. The Fun They Had by Isaac Asimov is a science fiction. It tells the story of two young children named Tommy and Margie who live in the year 2157. Where children get an education through computers at their home. One day they come through a printed book from their house and learn something about the school that existed hundreds and hundreds of years ago. It's a matter of great surprise for them because they are living in the age of moving e-texts, electronic textbooks. In the year 2157, Margie makes a diary entry which reveals that Tommy has come across a book printed on paper. The pages of the book have turned yellow and wrinkled, which proves that it existed centuries ago. The book is peculiar in the sense that it had the same words on it that it had written that it had when they read it the first time. They were not moving like that on a computer television screen. Tommy calls it waste because once the book is read, it's of no use. The television screen has had millions of books. Margie is of the same opinion, but she is curious to know what the book is about. Tommy tells her that it's about school. They hated school, but now she hated it more than ever because her mechanical teacher had been giving her test after test in geography and she had been doing worse and worse. Her mother sends for the county inspector, who is a round little man. He takes the television teacher apart and sets it right within an hour, which only increases Margie's disappointment. He tells her mother that it was not Margie's fault, but the geography section of the mechanical teacher was geared a little too quick, and he has slowed it to an average 10-year level student. He assures Margie and her mother that there will be no problem henceforth. Tommy further tells Margie that the teachers didn't live in the house in the older times. They had a special building and all the kids went there. The kids of the same age learned the same things. Now it's Margie's school time. She goes into the schoolroom, which is right next to her bedroom, and the mechanical teacher is on waiting for her. She puts her homework in the slot with a sigh. She is still thinking about the old schools they had when grandfather's grandfather was little boy and he used to go to school. All the kids from the whole neighborhood would come laughing and shouting in the schoolyard, sitting together in the school rooms, classrooms, going home together at the end of the day. Those schools were far better than the school of today because they offered great fun to the students.
हाँ प्यारे बच्चों, ये कहानी साइंस फिक्शन की कहानी है। आइज़ैक असिमोव बात करता है एक ऐसे डेट की जो अभी आने वाला है, और वो डेट है 17 मई 2157। अभी जो डेट चल रहा है वो 2020 चल रहा है, ठीक। और अभी 1157 साल उस दिन तक है जिस दिन की ये इमेजिनरी कहानी, ये झूठी मूठी कहानी आइज़ैक असिमोव ने बनाई है। और उस दिन दो भाई बहन, एक का नाम मार्गी और एक का नाम टॉमी है, जो कि खेलते खेलते एक दिन अपने घर में अपने दादाजी के वक्त की एक किताब निकाल लेते हैं। और किताब जो है वो पेपर पे प्रिंट की होती है, और वो काफ़ी हैरान हो जाते हैं क्योंकि वो पहली दफ़ा देखते हैं इस किताब की या इस किताब को। और उन्होंने किताब जो कि कागज़ों में लिखी हुई जो हमारे सामने आज है, और ये इस तरह की किताब उन दिनों बच्चों ने देखी नहीं होती है, क्योंकि वो जो लोग इतने फॉरवर्ड हो गए होंगे उस दिन तक कि उस दिन जो है ये स्कूल सिस्टम जो आज हमारा यहाँ पे है, स्कूल बिल्डिंग होती है, फिर टीचर पढ़ाता है, बच्चे सामने पढ़ते हैं, सीखते हैं, सुबह प्रेयर पढ़ते हैं, जमा हो जाते हैं सुबह, फिर क्लासेस होते हैं, फिर शाम को छुट्टी हो जाती है, सब लोग घर चले जाते हैं, और एक दोस्ताना माहौल रहता है स्कूल में। और इस तरह के स्कूल्स जो हैं 2157 में नहीं होंगे। उस दिन के स्कूल्स कैसे होंगे कि हर बच्चे का कंप्यूटर जो घर में होगा तो उसी कंप्यूटर पे उसको लेसन मिलता होगा और वो पढ़ेगा, और असाइनमेंट्स जो कुछ वो एक्सरसाइजेस वगैरह जो हम आज करते हैं तो वो अपने कंप्यूटर पे हल करके उसको जो है मार्क्स मिलेंगे, वो मार्क्स ऐड होते जाएंगे, और फिर साल के एग्जाम पे उसको एक मार्क्स कार्ड मिलेगा कि इस साल आपने इतने में से इतने मार्क्स लिए हैं, और अगले क्लास में उसको दाखिला मिलेगा, और अगले क्लास में भी वो उसी तरह कंप्यूटर पे पढ़ाई करेगा, और साल ख़त्म होने के बाद नेक्स्ट क्लास में चला जाएगा। उस दिन जो है इस तरह के स्कूल्स होंगे, यानी कि घर के कमरे ही स्कूल्स होंगे। और टॉमी और मार्गी जो हैं, जब वो इस किताब को देखते हैं कि एक कागज़ पे लिखी हुई किताब है, तो काफ़ी हैरान हो जाते हैं। इसके बारे में वो बातचीत करते हैं। ये मार्गी पूछती है टॉमी से कि अच्छा ये किताब मुझे बता दो किस चीज़ के बारे में है, और टॉमी इसको बता देता है कि ये स्कूल के बारे में है। और मार्गी बहुत परेशान हो जाती है, उसको वैसे भी स्कूल की बहुत परेशानी रहती है क्योंकि उसका कंप्यूटर जो है जो कि ज्योग्राफिया जो सब्जेक्ट है उसमें वो बार बार फेल होती जाती है। और उसके बाद उसकी माँ एक वो जिसको हम आज के ज़माने में मैकेनिक कहेंगे, और उसको लाती है, वो ठीक करके देता है, और वो ये कहता है कि मार्गी की कोई गलती नहीं है, बल्कि ज्योग्राफिया जो है थोड़ा सब्जेक्ट आगे चला गया था, यानी कि अगर मार्गी तीसरी जमात की तालिबा थी तो उसमें क्या था कि चौथी या पाँचवीं या छठी जमात की ज्योग्राफिया जो है वो ऐड हो गई थी, और इसलिए वो फेल होती जाती थी। और उसने कहा कि मैंने अब इसको ठीक कर रखा है। और फिर टॉमी इसको बता देता है मार्गी को कि अरे पगली, ये आज के स्कूलों की दास्तान नहीं है इसमें, बल्कि ये हज़ारों साल पहले जो स्कूल थे, जो स्कूल एक बिल्डिंग होता था, वहाँ पे उस्ताद पढ़ाता था, बच्चे जमा होते थे, अलग अलग क्लास के बच्चे अलग अलग क्लासों में जाते थे, पाँचवीं के अलग में, छठी जमात के अलग में, सातवीं, आठवीं, नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं, बारहवीं, तो ये सारे बच्चे जो है अलग अलग जमा होते थे, और उनको एक टीचर आता था सामने, एक बोर्ड होता था वहाँ पे वो पढ़ाता था, सारे बच्चे एक जैसी बातें सीखते थे, और शाम को छुट्टी के बाद सब घर जाते थे, और जब सुबह जमा होते थे तो हंसते चेहरे बिल्कुल खूबसूरत दिखाई पड़ते थे। और ये जो सारी चीज़ें वो समझाता है इसको टॉमी, इस अपनी बहन मार्गी को। और इतने में माँ उसको बुला देती है मार्गी को कि मार्गी चलो तुम्हारा स्कूल टाइम हो गया, और वो उठ के अपने पास वाले कमरे में चली जाती है, वहाँ पे कंप्यूटर जो है ऑलरेडी ऑन किया हुआ है और वहाँ पे रेडी उसका लेसन है। और जब वो अपना कल का काम जिसको हम होमवर्क कहते हैं, जब वो डालती है उस स्लॉट में मार्किंग के लिए,
इवेल्युएशन के लिए, तब वो सोचती यही है कि पुराने ज़माने के स्कूल बहुत अच्छे थे, जब स्कूल की बिल्डिंग होती थी, सारे लोग सारे बच्चे जमा होते थे, फिर सामने उस्ताद पढ़ाता था और सारे लोग जो हैं सारे बच्चे जो हैं हंसते थे, खेलते थे, कूदते थे, मौज मस्तियाँ करते थे, और ये वो सोचती थी। और तब जो है हमारी कहानी यहाँ पे ख़त्म हो जाती है, और कहानी जो है इस मकसद के लिए लिखी गई है कि बच्चा जो है ये इमेजिन कर सकेगा कि फ्यूचर में पढ़ाई जो है वो किस तरह हो पाएगी, और पढ़ाई का जो सिस्टम है वो किस तरह चेंज हो जाएगा, यही समझाने के लिए ऐसे एक असैमो ने इस बेहतरीन कहानी को लिखा है, जो कि हमें जो है सैर करा देती है उस एक दिन का जो कि अभी तक आया नहीं है, जहाँ तक जाने के लिए अभी बहुत सारी नस्लें दरकार हैं, और तब तक साइंस ने इतनी तरक्की की होगी कि स्कूल जो है हर एक बच्चे का अपने कमरे में अपने कंप्यूटर पे होगा और उसी को स्कूल कहेंगे, और जो कुछ वो आज आज भी अगर हम देखेंगे पीडीएफ टाइप की बुक्स जो हैं वो उसके कंप्यूटर में होंगी और उसी से वो पढ़ाई करेगा, और इंटरनेट इस्तेमाल हो जाएगा उस स्कूल के सिस्टम में, और ये समझाने के लिए ऐसे एक असीमों ने इस कहानी को लिखा है, बहुत खूबसूरत कहानी को। थैंक यू।